So students, in our last class, we have seen that in our chapter, what if it finishes? School children have planned a trip, and they were going to see a step well. But on the way, on a highway, they were doing an accident in their bus. They were counting the number of vehicles. Do you remember? What were they doing in the bus? While going to the trip to Ahmedabad? Yes, they were counting number of vehicles. And there were number of vehicles, motor vehicles, cars, taxis. But the number of vehicles were very few. Vehicles' संख्या बहुत कम थी. A child who was coughing and sneezing while sitting at the rickshaw. Do you remember the child who was sitting on a rickshaw and he was coughing because of pollution? Pollution. Even while waiting, people have not switched off their. इंतजार करते समय भी रेड लाइट एरिया पर उन लोगों ने अपने इंजन को स्विच ऑफ नहीं किया था. Isn't it? We also discussed students that which vehicles run on petrol and diesel. We have also seen that which vehicles do not require any fuel as petrol or diesel. Now we are going to continue from page number 111 on the petrol pump. And those who are ready with your textbook, raise your hands once. Jinke paas textbook hai, wo jo apne hands up hai. Ayush Pratap, okay. Unmute yourself. Ayush Pratap, unmute yourself. Yes, sir. Okay. And start reading. Page number 111. On the petrol pump. After some time, our bus stopped at a petrol pump. Yes. There was a long queue. Q-U-E-U-E. Queue. What do you pronounce? Queue. It seemed. S-double-E. Kya pahenge isko? S-double-E. S-double-E-M-E. S-double-E-C. M E D seemed. S double E M E D. क्या बोलेंगे? Seemed. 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 हाँ. Just wait. As if we would have a long word. Would, yes. Have along with. Wait. We all. W-A-I-T. Wait. What is it? Wait. W-A-I-T. Wait. Intezaar karna. Yes. Wait. We all got down. Okay. Now continue. Go ahead. हाँ बोलिए बेटा. Read it once again. Petrol and diesel will not. Read it from the beginning. Read it from the beginning. Start it once again. Roads start it and once again. एक बार फिर से आप शुरू कीजिए.
after some time से after some time our bus stopped at look at the board look at the board what is it stop yes mind stop. it stop हाँ now go ahead after some time our bus stopped yes at a petrol pump yes there was a long queue it is queue just pronounce it like this letter queue हाँ queue yes it seemed not seemed बेटा seemed what is it seemed हाँ seemed yes as if we would have would. A long l remain silent here would. L will be silent here would. L को बोलना नहीं है w o u l d में l को pronounce नहीं करना would. है would yes would would have a long wait a long wait yes we all go down for the bus and started looking around the petrol pump we saw many large boats and b o a r d s what is it boats boats like this one it is also a board but they are also we also use painted boards for advertisement हम लोग पेंटिंग किए हुए बोर्ड्स भी एडवर्टाइजमेंट के लिए यूज करते हैं हैव यू एवर सीन कभी देखा है आपने हाँ बोर्ड्स एंड पोस्टर्स पी ओ एस टी ई आर एस पोस्टर्स हैव यू एवर सीन बोर्ड्स एंड पोस्टर्स यस सर कहाँ देखे आपने बोर्ड्स और पोस्टर कहाँ देखे हैं सर रोड पे रोड पर उससे कुछ प्रिंटेड था छपा हुआ था यस सर हाँ क्या प्रिंट था उसके ऊपर सर यस जनरली वी सी एडवर्टीजमेंट हाँ जनरली वी सी एडवर्टीजमेंट ऑफ डिफरेंट कंपनीज और ऑफ डिफरेंट पर्सनालिटीज है ना Now, yes, sir. Read these words once again. What is it? Stop. Yes. Stop it. Not stop it. We. Stop. Follow stop. me. Once. It is stopped. Stop. Q. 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 Seemed. Seemed. Would. Would. Wait. Wait. Boards. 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 And posters. Posters. Now listen. Posters. Now listen what you have got. अभी आपने जो पढ़ा है उसका मीनिंग क्या होता है जगह एक बार ये भी आप जान लीजिए ऑन द पेट्रोल पंप आप जानते हो कि बच्चे स्कूल बस में बैठे हुए थे और वो स्टेप वेल देखने के लिए जा गए थे ये तो याद है आपको बच्चे कहाँ बैठे हुए थे बस में और उनकी ट्रिप कहाँ की थी स्कूल बस यस और वो उनकी बस कहाँ जा रही थी उनकी बस कहाँ जा गई थी उनको लेकर स्कूल नो नॉट स्कूल दे वर नॉट गोइंग टू स्कूल दे वर गोइंग टू सी अ स्टेप वेल एक कुआं देखने जा गए थे बेटा वो लोग और वो कुआं कहाँ है अदलाज अदलाज में It is 18 किलोमीटर फ्रॉम अहमदाबाद अहमदाबाद से 18 किलोमीटर का लार्ज स्टेप वेल है ना यस एंड दे वर गोइंग टू सी दैट अ लार्ज स्टेप वेल विच इज एट अ डिस्टेंस ऑफ 18 किलोमीटर फ्रॉम अहमदाबाद नाउ अब वो उन्हें क्या हुआ स्कूल में स्कूल से जब वो लोग जा गए थे लार्ज स्टेप वेल को देखने के लिए तो रास्ते में उन्होंने टाइम पास करने के लिए अपना टाइम स्पेंड करने के लिए क्या किया व्हीकल्स को काउंट करना शुरू किया
कुछ बच्चों ने बसेस काउंट करना शुरू किया, कुछ ने मोटरसाइकिल, कुछ ने स्कूटर्स को काउंट किया, कुछ लोगों ने कार को काउंट किया। एक बच्चे को साइकिल काउंट करना था, बट ही गॉट बोर्ड, ही लॉस्ट हिज इंटरेस्ट इन काउंटिंग द बाइसिकल्स। डू यू नो व्हाई? क्यों उनका इंटरेस्ट चला गया साइकिल्स को काउंट करने में? बिकॉज देयर वर ओनली अ फ्यू नंबर ऑफ बाइसिकल्स ऑन दैट हाईवे। उस हाईवे पर केवल कुछ ही बाइसिकल्स थी, उनको गिनने के लिए कुछ मिलता ही नहीं था, है ना? सो ही गॉट बोर्ड, ही लॉस्ट हिज इंटरेस्ट फ्रॉम द वॉक। उनका इंटरेस्ट उसमें से, उनकी रुचि जो है वो खत्म हो गई, है ना? अगर आप कोई भी काम आपको दिया जाए करने के लिए और यदि आप समय से उसको नहीं करते हो या फिर आप उसमें पंक्चुअल नहीं रह पाते हो किसी कारण से, तो क्या होता है? स्लोली एंड स्लोली वी लूज आवर इंटरेस्ट, वी गेट बोर, है ना? बट इफ वी आर डूइंग आवर वर्क रेगुलरली तो क्या होता है? हमारा इंटरेस्ट उसमें बना रहता है, isn't it? अगर आप लोग भी अपनी पढ़ाई छोड़ दो तो क्या होगा? You will start enjoying in other activities, है ना? And then what will happen? You will lose interest in your studies. That's why it is said that we must continue our studies regularly. हमें नियमित रूप से जो है अपनी किताबों के टच में रहना है इस लॉकडाउन के पीरियड में भी। It is really very important. जब स्कूल चल रहा था तब तो हम लोग रोज 6-7 पीरियड्स अटेंड करते थे, लेकिन आज क्या होता है? हार्डली अ फ्यू स्टूडेंट्स आर अटेंडिंग द ऑनलाइन क्लासेस। जो बच्चे ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर रहे हैं वो भी घर पे ऑनलाइन क्लासेस के बाद कितना पहुंचे होंगे? आपकी ऑनलाइन क्लासेस कितनी चलती होंगी? यू आर नॉट गेटिंग मोर देन 4 or 5 पीरियड्स, है ना? बट इवन आफ्टर दैट यू हैव एन अपॉर्चुनिटी टू बी इन टच ऑफ योर बुक्स, ओके? बट on that highway that student got bored because he was not getting any bicycle to count. There was only a few bicycles on the road, केवल कुछ ही bicycles थी जिसकी वजह से वो वहां पर बोर हो गए थे, है ना? फिर आगे जब वहां से उनकी बस बही तो उनकी बस कहां जाकर रुकती है? After some time our bus stopped at a petrol pump. उनकी बस कहां जाकर क्या रुकती है? एट अ पेट्रोल पंप। एंड देयर वाज अ लॉन्ग क्यू। उस पेट्रोल पंप पर पेट्रोल लेने के लिए लोगों की, व्हीकल्स की लंबी कतार थी। देयर वाज अ लॉन्ग क्यू। देयर बस स्टॉप्ड एट अ पेट्रोल पंप। बस कहां रुकी? वेयर डिड द बस स्टॉप? एट अ पेट्रोल पंप। बस स्टॉप्ड एट अ पेट्रोल पंप एंड at the petrol pump there was a long queue of the vehicles. Vehicles ki bahut lambi qatar bani hui thi, line bani hui thi. Vehicles were lined up, hai na, in a long queue. They were waiting for their turn to take petrol or diesel from the petrol pump, isn't it? Aap logon ne bhi dekha hoga petrol pump par vehicles ki line, dekha hai? Kitne logon ne dekha hai? Hands up logo. If you have seen queues of the vehicles on the petrol pump, raise your hands. Okay, number of students have raised their hands. Very good. So it seemed as if we would have a long wait. Or us line mein lage hue aisa mehsoos hua. It seemed. What happened? It seemed. Aisa dikhai diya. As the word seem means kya hota? Dikhai dena. Seemed. Dikhai diya ya mehsoos hua. It seemed. What seemed? That we have to wait for a long time. कि हमें लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा। It seemed that we have to wait for a long time for the petrol because the queue was very long. Because the line of the vehicles was very long. बहुत लंबी कतार थी। We all got down. और जब बच्चों ने इतनी लंबी लाइन देखी तो क्या किया? They got down from their bus. What did they do? They got down. Yes, bus se wo log utar gaye. From the bus. And started looking around the petrol. And what else they did? They started looking around. Looking around means? Your EVS book. What do you mean by looking around? Is it your EVS book?
आपकी ईवीएस की बुक का नाम भी है लुकिंग अकाउंट। तो उन्होंने क्या किया, अपनी ईवीएस की बुक उठा लिया? नो। व्हाट डू यू मीन बाय लुकिंग अकाउंट? यस, दे स्टार्टेड टू ऑब्जर्व द थिंग्स अराउंड देम। उन्होंने अपने चारों तरफ चीजों को देखना शुरू किया, इजंट इट? दे स्टार्टेड लुकिंग अराउंड, अपने चारों तरफ चीजों को ऑब्जर्व करना, निरीक्षण करना शुरू किया, है ना? अराउंड द पेट्रोल पंप वी सॉ मेनी लार्ज बोर्ड्स एंड पोस्टर्स। और पेट्रोल पंप पर बच्चों को क्या दिखाई दिए? बहुत सारे बोर्ड्स और पोस्टर्स दिखाई दिए, है ना? पेट्रोल पंप पर आप लोगों ने बहुत से बोर्ड्स और पोस्टर देखे होंगे, वहां जो होते हैं पोस्टर्स, उन पर क्या लिखा होता है? पेट्रोल पंप, यस, वेरी गुड, नो स्मोकिंग, स्मोक नहीं करना चाहिए, है ना? और क्या लिखा जाता है? एनी अदर प्रिकॉशन? हाँ, आग से अपने आप को दूर रखिए, यस, बिकॉज इट कैचेस फायर वेरी इजिली, है ना? तो वहां पे माचिस नहीं जलानी है, सिगरेट नहीं जलाना है, या आग से जलने वाली दूसरी चीजों को भी यूज नहीं करना, लाइटर को नहीं यूज करना है, व्हीकल्स में जब पेट्रोल डालना है तो उनका स्विच ऑफ करना है, इंजन को स्टार्ट नहीं रखना है, है ना? बिकॉज इट मे कॉज एक्सीडेंट। इसके सिवाय और भी कुछ वहां इंफॉर्मेशन होती है। ऐसा ही एक पोस्टर आपकी बुक में दिया हुआ है, कैन यू सी दिस पोस्टर? इट वॉज ऑल्सो प्रिंटेड, इट वॉज ऑल्सो ऑन द पेट्रोल पंप। Can you see this poster? Look at it once. Those who do not have books, एक बार देख लें। ये पोस्टर उनको दिखाई दिया वहां पे बच्चों को, और इस पोस्टर में क्या लिखा हुआ था ये हम अभी डिस्कस करेंगे। We will discuss it just now. Okay? Those who have books, look at it once. जिनके पास बुक्स है जगह वो देख लें। देखिए, do you know who is the what is it in the फॉर्म ऑफ अ ड्रॉप? ये बूंदों के बूंद के रूप में ये कौन है? इट्स अ ड्रॉप ऑफ पेट्रोल, पेट्रोल, पेट्रोल की एक बूंद है, है ना? इट शोज दैट एवरी ड्रॉप ऑफ पेट्रोल इज वेरी प्रीसियस। हर बूंद जो है बहुमूल्य है, कॉस्टली है, है ना? यस। नाउ पेट्रोल एंड डीजल विल नॉट लास्ट फॉर एवर। Look at the first line on this poster. इस पोस्टर की जगह पहली लाइन को पढ़िए आप। Read it yourself. Read with me. What is written? Petrol and diesel will not last forever. Ever. Save it for your children. For your children. Yes. Make every drop go a long way. Yes. Make every drop switch go a long way. And switch off the engine when you stop the car. When you stop the car. Yes. So what do you understand by this poster? आप इस पोस्टर को देखकर के क्या समझ सकते हो? इस पोस्टर में क्या चीजें बताने का प्रयास किया गया है? नीचे कॉस्ट भी लिखी हुई है पेट्रोल की और डीजल की। कॉस्ट ऑफ पेट्रोल इज 64.91 रुपीज पर लीटर एंड कॉस्ट ऑफ डीजल इज 54.70 रुपीज पर लीटर। इट इज ओल्ड कॉस्ट, ओल्ड प्राइस। आई थिंक टुडे इज नियर अबाउट 80 and 70। कैन यू गेस व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ पेट्रोल टुडे? 81 rupees 37 paisa today's cost. Today's cost of petrol is 81 rupees 37 paisa. Okay, you can search it. Okay, and cost of diesel is 70 rupees 85 paisa. So what do you think? Is the cost of petrol increased or decreased? आपको क्या लगता है? पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ी है या कम हुई है? What do you think, brother? Yes, it has been increased. पेट्रोल और डीजल की कीमत पहले की कंपैरिजन में yes बढ़ी है, है ना? कितना बढ़ गई है? देखो 64 rupees 91 paise से पहले कितना था? 64 rupees 91 paisa.
और अब कितनी है 81 रुपीज 37 पैसा। तो कितना कॉस्ट मुहैया है, कैन यू कैलकुलेट, कैलकुलेट करके बताओ मुझे कितना कॉस्ट मुहैया है। हाँ ₹16.46। आपके पेट्रोल की कीमत इतने रुपए बढ़ चुकी है एक लीटर पर। यस यू हैव टू पे ₹16.46 मोर अमाउंट पर लीटर। तो अगर पेट्रोल की कीमत इसी तरह से बढ़ गई है, डीजल की भी कीमत आप देख रहे हो बढ़ती जा गई है, क्यों बढ़ती है बेटा कीमतें, किसी भी चीज की कीमत क्यों बढ़ती है, चीजें महंगी क्यों हो जाती हैं? कैन यू गेस एनीबॉडी, चीजें महंगी क्यों होती हैं? कोई बताएगा मुझे? यस एनीबॉडी, अगर कोई भी बोलना चाहता है तो बोल सकता है। रेज योर हैंड्स एंड देन स्पीक। सर क्योंकि वो खत्म होने वाली हैं। खत्म होने वाली हैं। जब चीजों की देखिए दो चीजें होती हैं, डिमांड एंड सप्लाई, दो चीजें होती हैं। क्या क्या होती हैं? डिमांड एंड सप्लाई। डिमांड मतलब मांग, हम किसी चीज की कितनी डिमांड करते हैं, कितनी हमें उसकी आवश्यकता है, और उसकी सप्लाई कितनी है। अगर डिमांड ज्यादा होगी, अगर डिमांड ज्यादा होगी सप्लाई कम होगी तो क्या होगा, उनकी कीमत बढ़ेगी। अगर डिमांड कम होगी और सप्लाई ज्यादा होगी तो क्या होगा, उनकी कीमत कम होती जाएगी, क्योंकि बेचने वाले बहुत लोग हैं, बाजार में बेचने वाले बहुत लोग हैं, खरीदने वाले कम लोग हैं, है ना। तो क्या, जब खरीदने वाले कम लोग होंगे, बेचने वाले ज्यादा होंगे, तो यार कहेंगे ठीक है कम कीमत पे ही, कम पैसे पे ही दे दो, तुम लेके जाओ। और यदि खरीदने वाले ज्यादा होंगे तो क्या कहेंगे, तुम नहीं लोगे तो कोई बात नहीं, अगला आगे वाला ले लेगा, है ना। तो कीमत कम करेगा नहीं, करेगा नहीं, करेगा ना। हाँ, तो एक तरीका है, अगर हम चाहते हैं कि पेट्रोल या डीजल की कीमतें कम हो तो हमें उनको उनकी डिमांड कम करनी होगी। और डिमांड कैसे कम होगी, यदि हम उसका उपयोग सावधानी पूर्वक करें। डिमांड कैसे कम होगी, यदि हम पेट्रोल और डीजल का यूज सावधानी से करें, उनको सेव करें, यूजलेस ना, बेकार में खर्च ना करें, है ना। अगर हमें सपोज हम जा रहे हैं कहीं अपने व्हीकल लेकर के, बाइक लेकर के जा रहे हैं, एंड देयर इज अ रेड लाइट, आप जानते हो ट्रैफिक रूल्स के अकॉर्डिंग अगर कहीं भी रेड लाइट हो तो आपको अपना व्हीकल वहां पे रोकना होता है। यू ऑल नो वेरी वेल, पता है ना आप लोगों को। तो जब आपको अपना व्हीकल वहां रोकना है तो अपने इंजन को ऑन करके क्यों रखोगे आप, यू शुड स्विच ऑफ योर इंजन ऑफ द व्हीकल, यू शुड स्विच ऑफ इंजन ऑफ योर व्हीकल। इससे क्या होगा, आपके व्हीकल का पेट्रोल सेव होगा, आपकी डिमांड कम होगी। अगर पेट्रोल की कीमत कम नहीं भी होती है तो कम से कम आपकी जेब पे तो खर्च नहीं पड़ेगा, आपका तो पैसा बचेगा, है ना। और यदि आपने अगर उसको जला दिया, वहां पे स्विच ऑफ नहीं किया, तो क्या होगा, वहां भी आपने पेट्रोल खर्च किया और फिर अब आपको आगे जाना है तो वहां तो आपको खर्च करना ही है, तो यू वॉन्ट बी एबल टू सेव इट If you will not switch off your engine at the waiting points, है ना, while waiting. तो इंतजार करते समय हमें क्या करना है, अपने vehicles को switch off कर देना चाहिए, है ना। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, petrol and diesel will not last forever. Petrol और diesel हमेशा नहीं रहेगा। आप जानते हो ये कहां से आता है, we will see. Petrol और diesel ऐसी चीजें हैं जो खत्म होने वाली है, ये हमेशा हमारे पास नहीं रहेंगी। सेव इट फॉर योर चिल्ड्रन, अगर यदि हम इसको इतनी ही तेजी से यूज करते रहेंगे तो आगे आने वाली जो जनरेशन हैं, जो पीढ़ियां हैं, जो हमारे आगे आने वाले जो छोटे बच्चे होंगे, उनके लिए पेट्रोल बचेगा ही नहीं। देन व्हाट विल हैपन, ऑल द व्हीकल्स, ऑल द कार्स विल बी पुल्ड बाय बुलक्स, ऑक्स। हाँ, तो कल ऐसी समस्या हो, लेकिन वैसी समस्या आने से पहले आपको भी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा,
पेट्रोल की कीमत इतनी महंगी हो जाएगी, इतनी हाई हो जाएगी प्राइस उसकी, या आप खरीद नहीं पाओगे, है ना। सो लुक एट द नेक्स्ट पॉइंट, मेक एवरी ड्रॉप गो अ लॉन्ग वे। पेट्रोल की डीजल की हर बूंद हर ड्रॉप को इतनी समझदारी से यूज करना है कि वो आपको लंबी दूरी तक लेकर के जाए। हाउ कैन यू यूज दिस एवरी ड्रॉप ऑफ अ पेट्रोल और डीजल टू कवर अ लॉन्ग डिस्टेंस। इफ यू विल वेस्ट योर पेट्रोल वाइल वेटिंग एट अ पर्टिकुलर प्लेस, देन हाउ विल यू यूज दिस पेट्रोल टू कवर अ लॉन्ग डिस्टेंस? इज इट पॉसिबल? क्या संभव हो पाएगा ये? अगर हम पेट्रोल सारा व्यर्थ कर दें एक जगह खड़े होकर इंतजार करते हुए, तो क्या हम उस पेट्रोल के ड्रॉप से कुछ दूरी तय कर पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं। इट विल बी जस्ट अ वेस्ट। वो बिल्कुल पेट्रोल की, हमारे धन की बर्बादी होगा, इजंट इट? सो वी मस्ट बी केयरफुल टू सेव एवरी ड्रॉप ऑफ पेट्रोल। इसकी हर बूंद को, पेट्रोल की डीजल की हर बूंद को बचाने का हमें प्रयास करना होगा। एंड वॉट कैन यू डू टू सेव इट? लुक एट द पोस्टर वंस अगेन। थर्ड पॉइंट, स्विच ऑफ द इंजन। अपने व्हीकल्स के इंजन को आप स्विच ऑफ कर दीजिए। व्हेन यू स्टॉप द कार, जब आपको अपनी कार रोकनी हो, अपनी मोटर बाइक रोकनी हो, तो उनके इंजन को आप स्विच ऑफ कर दीजिए। ओके, नाउ दिस वॉज ऑल अबाउट योर पोस्टर स्टूडेंट्स। And if you have any doubt in this poster, you may ask your question. Raise your hands if you have any doubt in this poster. अगर इस पोस्टर में किसी को कोई कोई डाउट है तो अपने हैंड्स अप कर सकते हो आप। Just wait. No need to speak. Just raise your hands if you have any doubt. And those who have not switched on their camera, they won't be able to respond. Okay, students. Just raise your hands if you have any doubt. And from the next time, try to join your class with your cameras on. Okay, no one has raised hand. Very good. Now, we could not understand why it was written that petrol and diesel will not last forever. अब बच्चे क्या कह रहे हैं? उन्होंने जब पेट्रोल पंप पर उतर कर चारों तरफ देखा, ये पोस्टर देखा, और उस पोस्टर पे लिखा हुआ देखा कि पेट्रोल एंड डीजल विल नॉट लास्ट फॉर एवर। तो फॉर एवर का मतलब क्या होता है? ऑलवेज, हमेशा। पेट्रोल और डीजल हमेशा हमारे पास नहीं रहेगा। जब उन्होंने, बच्चों ने ये लाइन देखी तो उनको समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों लिखा हुआ है कि पेट्रोल और डीजल हमारे साथ हमेशा नहीं रहेगा, है ना। We could not understand. हमें समझ में नहीं आया, बच्चे कह गए। We could not understand why it was written. ये ऐसा क्यों लिखा हुआ था? That petrol and diesel will not last forever. Okay. We thought of asking an uncle who works at the petrol pump. और बच्चों ने क्या डिसीजन लिया कि चलिए हम यहाँ पेट्रोल पंप पर काम करने वाले एक अंकल से बात करते हैं, उनसे पूछेंगे कि why this line has been written on the petrol pump. Okay. Now, here, students have gone to talk to someone who was working at the petrol pump students. यहाँ बच्चे जो है गए हुए हैं बात करने के लिए उन अंकल से जो वहाँ पेट्रोल पंप पर काम करते हैं. Now, Abraham and uncle are talking to each other. What is Abraham saying here? Listen it carefully. Abraham क्या पूछते हैं अंकल से? अंकल, from where do we get petrol and diesel? ये पेट्रोल और डीजल हमें कहां से मिलता है? What did Abraham ask? From where do we get petrol and diesel? Abraham ने क्या पूछा? From where do we get petrol and diesel? ये पेट्रोल और डीजल हमें कहां से मिलता है? एंड हियर इज द आंसर ऑफ द अंकल हु वाज वर्किंग एट द पेट्रोल पंप. जो अंकल पेट्रोल पंप पर काम कर रहे थे उन्होंने क्या कहा? देखिए,
from deep, deep down under the ground. From deep, deep down under the ground. ये तो poem बन गई. Deep, deep down under the ground. Rhyming words are there, na? Okay. So, from where do we get the petrol? Deep, deep down under the ground. Okay. I think you will not forget this line. From where do you get petrol? Deep, deep down under the ground. So, जमीन के नीचे से बहुत गहराई में से पेट्रोल जो है निकाला जाता है. ओके, नाउ हियर इज द सेकंड क्वेश्चन आस्क्ड बाय मंजू. वहीं बच्चों में कोई मंजू है वो क्वेश्चन पूछती है. देखिए क्या पूछती है. बट हाउ डज इट गेट मेड देयर. जमीन के नीचे से हम लोग पेट्रोल निकालते हैं ये सही है, बट ये बनता कैसे है वहां पर. हाउ डज इट गेट मेड देयर. अंकल ने क्या कहा. इट इज फॉर्म्ड नेचुरली. पेट्रोल कैसे बनता है. प्राकृतिक तरीके से. इट इज फॉर्म्ड नेचुरली बट वेरी स्लोली एंड द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ दिस पेट्रोल एंड डीजल इज वेरी स्लो एंड वी आर यूजिंग इट रैपिडली वेरी क्विकली. हम लोग इसको यूज कैसे करें. बहुत तेजी से. बन तो बहुत स्लो रहा है, बहुत धीमी गति से बन रहा है, और यूज कैसे करें. बहुत तेजी से. तो क्या होगा. पेट्रोल धीरे धीरे कम होता जाएगा, है ना. It is made by a human. Sorry, it is not made by a human being or a machine. और ये हमारा जो पेट्रोल है कोई इंसान इसे नहीं बनाता है, कोई मशीन इसे नहीं बनाती है. It is formed naturally under the ground. अब अब्राहम क्या पूछते हैं. Then we do not need to buy it. तब तो हमें पेट्रोल खरीदने की आवश्यकता नहीं है. If it is formed naturally. पानी भी जमीन से निकलता है. निकलता है ना. हम लोग कुआं खोते हैं और पानी को फ्री में ले जाते हैं. पानी तो कोई बेचता नहीं है. हाँ, तो वी शुड ऑल्सो गेट पेट्रोल इन फ्री ऑफ, है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट. इसकी भी कीमत नहीं होनी चाहिए. वी कैन टेक इट आउट आवर सेल्फ यूजिंग अ बोरवेल. हम लोग भी कुआं खोद लेंगे और खुद ही निकाल लेंगे पेट्रोल. इजंट इट लाइक वी पंप आउट वाटर. जैसे हम लोग पानी निकालते हैं हैंडपंप चला के. हैंडपंप चलाएंगे पेट्रोल आ जाएगा बाहर. वी विल use it freely as we waste water. Pani bhi hum log waste karte hai na. Pani ko waste karte ho kitne log. Ha, to pani ko bhi hame waste nahi karna, use bhi bachana chahiye. Lekin pani fir bhi hame free of cost milta hai, lekin petrol to khareedna hi padega. Ye hum free nahi le sakte. Iske piche kuch karan hai, wo hum discuss karenge apni next class mein. अंकल देखिए क्या कहते हैं यहाँ पे. इट इज नॉट फाउंड एवरीवेयर. अब पेट्रोल फ्री ऑफ कॉस्ट क्यों नहीं मिलता है. बिकॉज इट इज नॉट फाउंड एवरीवेयर. हर जगह पेट्रोल अवेलेबल नहीं है. बट ओनली अ फ्यू प्लेसेस इन आवर कंट्री. हमारे देश में केवल कुछ जगह है जहां पर ये पेट्रोल अवेलेबल है. वी नीड अ बिग मशीन टू पंप इट एंड क्लीन इट. और वहां से भी पेट्रोल को निकालने के लिए और उसको साफ करने के लिए हमें बड़ी बड़ी मशीनों की आवश्यकता होती है. केवल हम इसे जमीन से निकाल करके यूज नहीं कर सकते. पहले तो इसकी अवेलेबिलिटी ही कम है. कच्चा तेल भी हमारे पास कम है. हमारे देश में केवल कुछ गिने चुने राज्यों में ही पेट्रोल मिलता है. लाइक गुजरात, महाराष्ट्र एंड असम, है ना. और कुछ जगह तो पेट्रोल निकालना इतना डिफिकल्ट काम है कि वो समुद्र के नीचे खुदाई करनी पड़ती है उसके लिए. इट इज वेरी हार्ड डिफिकल्ट वर्क, है ना. जमीन के ऊपर तो आप खुदाई कर लोगे, वहां से पेट्रोल निकाल लोगे. बट हाउ विल यू डिग द सी बेड. समुद्र के नीचे आप उसकी सतह को कैसे खोद करके तेल निकालोगे विदाउट हेल्प ऑफ बिग मशीन्स. ओके स्टूडेंट्स, सो दिस वॉज ऑल अबाउट योर चैप्टर. एंड इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू मे आस्क योर क्वेश्चंस अनलेस आवर टाइम इज ऑल्सो गोइंग टू ओवर. नाउ यू ऑल आर अनम्यूट स्टूडेंट्स. यस, आर्या त्रिपाठी हैज रेज हर हैंड. सॉरी अगाध्या. अगाध्या, डू यू वांट टू से समथिंग. अनम्यूट योरसेल्फ अगाध्या. बोलिए बेटा, इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू मे आस्क.
Is there any problem? No problem. अच्छा चलिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं तो कुछ क्वेश्चन है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं एक बार. Here is your first question. Which states of India have oil fields? भारत में कौन कौन से राज्य हैं? महाराष्ट्र असम. Yes, गुजरात महाराष्ट्र असम. Okay. And beside oil, what else is found deep inside the earth? ऑयल के सिवाय और कौन सी चीजें हमें मिलती है पेट्रोल जमीन के नीचे से? वाटर आयरन कोल स्टोन कोल आयरन है ना आयरन नंबर ऑफ मिनरल्स वी एक्सट्रैक्ट फ्रॉम ग्राउंड. ओके नाउ फाइंड आउट द ट्रैफिक रूल्स एंड डिस्कस देम इन द क्लास. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड ट्रैफिक रूल्स है ना. रूल्स डिस्कस आप बता सकते हो कुछ ट्रैफिक रूल्स आप मुझे बता सकते हो? ओके स्टूडेंट्स आवर टाइम इज गोइंग टू ओवर सो वी गेट नेक्स्ट क्लास विद सम ट्रैफिक रूल्स वी हैव टू फॉलो व्हाइल वॉकिंग और ट्रैवलिंग ऑन द रोड्स. यात्रा करते समय हम फॉलो करते हैं उन रूल्स की एक लिस्ट आप बना के लाओगे कल एंड टुमारो इन आवर नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस इट. ओके हैव अ नाइस डे. थैंक्स एवरीबॉडी.